यह टैलेंटेड सुअर सभी वाह मुर्गी भाई को छुपा वाह। रहा था सूअर को मुर्गियों को और छुपा 3 दिया। सुअर सभी भेड़ों को हरा पेंट पेंट करते कर रहे हैं। हैं बकरी को भी भेड़ों को। दीवाल जैसा पेंट किया बकरी जाता का है दिमाग जैसा क्यों बनाया भाई तो और यह मुर्गी भी बतख को घास में छुपा घास रही में है। दब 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 दब। इसी तरह सभी गजब है जानवर कहीं न गजब। कहीं छुप जाते हैं क्योंकि कुछ अरे इंसान यार इन इनको पे हमला मारने आ होने रहे वाला थे। है। ये इंसान जब यहाँ आते हैं गजब तो यार। इन्हें एक भी जानवर नहीं दिखाई देता। किधर गए लेकिन जैसे ही सुअर थाली बजाता है तो सब सभी लोग आ जानवर जाते हैं। एक मर गया तरफ रे से इन पर बप्पा हमला मर कर गया। देते हैं और यह काट के जानवर पूरी फेंक ताकत देंगे। से इंसानों पर टूट पड़ते हैं। इंसान ओहो। जानवरों को मार मार कर नानी याद दिला रहे ए थे। हे। तभी जानवरों का लीडर सुअर कुत्ते इंसानों छोड़ पर दी। कुत्ते छोड़ देता है अरे जिस बाप रे कारण मर सभी गया। इंसान डर कर मर भाग गया मर जाते गया। हैं। अरे भाई मर गया रे। यह शुगर तो दारू पीकर जीत का जश्न जश्न